माशाल्लाह चेक करें जी, 4 छतरी लिया ने उन्होंने 180 के, ये देख लें माशाल्लाह चेक करें जी। ये लोड हो गए, लेट हो गए, पीछे वीडियो बनाया था, वो लड़के तंग कर रहे थे। ये देख लें जी माशाल्लाह चेक करें, 180 के लिए हैं। बाकी सही अपने ना माशाल्लाह चेक करें जी। बॉस लिए बेच रहे हो, कितने पैसे मांग रहे हो यार? ये जोड़ी के कितने पैसे मांग रहे हैं जोड़ी के? हमने को उम्मीद करता हूँ कि संगत पैसे ठीक हो गए। ले जी वेडनेसडे अपडेट है, बुध मंडी अपडेट है माशाल्लाह चेक करें जी। ये आते साथ ही माशाल्लाह कजले आए हैं, 2 चौक आदम के ले लिए हैं, बड़े हैवी 2 किस्म के माशाल्लाह चेक करें, बहुत ही खूबसूरत है। चाची की डिमांड कर रहे हो नदी दोनों दी 5.5 लाख रुपया। जगह किसी ने कला लेना होया चलो दो हो गए तो फाइनल मुकाओ एंड जिथे तुसी दे देने, फिर भी फाइनल एंड नहीं जोड़ी दी नहीं एंड दस तुसी बेचने ने 5 दे कमी पेशी हो जाएगी। नंबर है जी चाचू जी अपना? नंबर क्या करना, सही नंबर है जी अपना, मोबाइल नंबर बोलना यार। हाँ जी 1872 हाँ जी 499 ठीक हो गया। ले जी माशाल्लाह चेक कर ले, ये जोड़ी माशाल्लाह बहुत खूबसूरत है, चौक आदम के ले लें माशाल्लाह, वेले वगैरह लंबे सारे कुछ ठीक है। बाकी इसी से आगे काला है बकरा माशाल्लाह चेक करें। साई कितने पैसे मांग रहे हो, कितने पैसे मांग रहे हो? 1,10,000 रुपये फाइनल की हो जाएगा दोनों जी? एंड दस दो तुसी कितने देना बेचना, जिथे इस तो घट नहीं बेचना, लाख का ये माशाल्लाह लाख है, छोटा सा बकरा माशाल्लाह दोंदा है। नंबर है चाचू जी अपना? हाँ जी बोलना 0300 हाँ जी 480 हाँ जी 1633 माशाल्लाह चेक कर ले जी। बाकी वो आगे चलते हैं, इधर तो काटू माल है, पीछे खड़ा नहीं होने दे रहे, छुरी वाला माल है, कुर्बानी वाला माल नहीं है। बाकी ये कजले मुझे पसंद आए थे, मैंने आपको दिखा दी हैं। बाकी वो स्लॉटर हाउस के साथ जो नए वाले बने हैं उस वाली लाइन के आपको दिखाता हूँ। पहले जी इसी के अंदर आपको शर्ट्स की अपडेट ले दिया, अब उसी के ऑपोजिट आ गए हैं, साथ ही यहाँ से अपडेट लिख देते हैं माशाल्लाह चेक करें जी। बॉस लिए बेच रहे हो, कितने पैसे मांग रहे हो यार? ये जोड़ी के कितने पैसे मांग रहे हैं जोड़ी के, इस जोड़ी के दोनों के? 1,70 और वो नहीं आप कितनी बकरों की आ रही है इसकी? 1,40 माशाल्लाह चेक कर ले जी, 1,40 माशाल्लाह मांग रहे हैं। नंबर है बॉस अपना? नंबर नहीं है, ले जी शाहपुर आना पड़ेगा एंट्रेंस के साथ ही माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत बकरियां दोनों राजनपुरी हैं, खूबसूरत ही है। बाकी इनका नंबर नहीं है, इधर आपको आना पड़ेगा, बाकी अंदर जाके यहाँ दिखाते हैं क्या अपडेट है। माशाल्लाह सारा माल उन्होंने कहा अंदर लेके जाओ माशाल्लाह, जानवर अच्छे हैं, एक का 1,30 है, बाकी 1,80 डिमांड कर रहे हैं, फाइनल वगैरह हो जाएगा। नंबर इनका कोई नहीं है। बाकी ये देख रहे हैं जी सारा काटू माल में मिक्स ही है, बीच में राखू भी है, काटू भी है। आज गाहक आया हुआ पिछले बुध की निस्बत। बाकी ये देखे जी लगाई है उन्होंने 4 रुपये खसी बकरे हैं माशाल्लाह चेक करें जी। ये देखे जी माशाल्लाह चेक कर ले जी, अबलक में है, अबलक में कह ले राजनपुरी में मिक्स आते हैं, बीतल में भी है माशाल्लाह चेक करें। बॉस इसके कितने पैसे मांग रहे हो यार? 1,60,000 रुपये माशाल्लाह चेक कर ले जी, 1,60,000 रुपया। अगर जो किसी भाई ने पुट्ठा लेना हो किसी ने, कितने पैसे हो जाएंगे? 1.5 लाख का हो जाएगा। नंबर है कोई अपना? नंबर है साई नंबर है जी अपना? नंबर है नंबर बोलिएगा यार। 0308 ठीक हो गया जी माशाल्लाह, ये चेक कर ले जी। ये बड़े बकरे कितने पैसे ने एंदे? 2,40,000 रुपया। और अगर किसी ने पुट्ठा लेना वो 1.5 लाख का। बाकी ये आपके सामने ही सूरत हाल कितना फ़र्क है पुट्ठे और में और उसमें, ये देख लें माशाल्लाह। ये जोड़ी चेक कर, सही है। जोड़ी से कितने पैसे मांग रहे हो? बिक गई है, ले बिक गई है, उसने वीडियो नहीं बनानी। बाकी आगे चलते हैं। एक ये देखे सिंधी माल ज़्यादा है, छतरे निस्बत छतरा ज़्यादा और देसी। जोड़ी की डिमांड कर रहे हैं? जोड़ी के 2,60 मांग रहे हैं। 2,60 माशाल्लाह चेक कर ले, 2,60 फाइनल की हो जाएगा एंड? ये फाइनल 1,80 में हो जाएगा, 1,80 में। तो डिमांड की नहीं की थी तू? 1,60 तो 1,80 फाइनल हो जाएगा। 2,60 अच्छा 1,80 तो फाइनल। नंबर आई बोलना 0303270850 ठीक हो गया। यार भी अपने ने ताई किसी ने पुट्ठा लेना है कितने पैसे होंगे यार? जगह सिंगल बकरा किसी ने लेना है कितने पैसे होंगे? एक बकरा, हाँ एक बकरा 1,10,000। किसी ने सारे लेने हैं पुट्ठा? 90,000 को लगेगा। 90,000 नंबर है ये? नंबर बोलना 4 हाँ जी
ठीक हो गया लेशी माशाल्लाह ये नंबर है। बाकी ये छतरों का भी पुट्ठा वगैरह लेके देता हूँ मैं आपको। क्या पैसे मांग रहे हैं ये देखिए माशाल्लाह चेक करेंगे। मुन्ने मुंदरे शाही कितने पैसे मांग रहे हैं अब जरा फड़िया जे 1-10 सारे अपने ही ने। जगह किसी ने पुट्ठा लेना है कितने पैसे फाइनल हो जाएंगे? नहीं 8 नहीं सारे दे एक पैसे दसो जिन्हें 3-4 लेने हो फाइनल पैसे किन्ने तो हो जाएंगे? और कमी पेशी नंबर है ये तोल के किन सा दोगे? 3500 आम दुकाना 3000 रुपया लभदा तो 3500 कह रहे हो। चलो नंबर है ये साई हाँ जी ठीक हो गया ले जी माशाल्लाह ये देख रहे हैं जी खूबसूरत है मुन्ने हैं सारे मुंदरे हैं। बाकी देख रहे हैं जी ये मैंने आपको जानबूझ के आपको बताया कि ये तोलने के कितने पैसे कह रहा है भाई। ये बड़ा ऑपरेशन होता है तोल के आपने कभी भी जानवर नहीं लेना। बेशक 1000-2000 का महंगा ले लो वो बहुत महंगा पड़ जाता है। देख लिया वो आपके सामने 3500 मांग रहा है। सही बेच रहे हो कितने पैसे मांग रहे हैं? 2 भी मुँह दोंदा ने फाइनल एंड की जगह सही नंबर है ये नंबर नहीं है माशाल्लाह। ये देख ले ये हैंडल है और ये खसी है। बाकी ये आपको सूरत हाल दिखाई है कि जी ये सामान सारा चल रहा है। ये देख ले ये पट्टी का माल है माशाल्लाह चेक कर। क्या बस 4.5 लाख रुपया क्यों? देसी है नहीं है देसी नहीं का सही पैसे दसो साई कितने पैसे 55,000 फाइनल कीजिएगा 50,000 रुपया। नंबर है ये बोलो 123 हाँ जी 7312 ये किसी ने पुट्ठा लेना है वो भी अपने ने जे किसी ने पुट्ठा लेना है कितने हो जाएंगे? पुट्ठा मिल जाएगा और मुक्ति मिलेगी ਉਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਇਹਨੂੰ ਛੱਡ ਦਿਓ ਉਹਦਾ ਬੱਕਰਾ ਹੈਗਾ ਸਮਝ ਲੈ ਕੇ 1 ਲੱਖ 10,000 रुपया नहीं काटू माल नहीं गया यार ना 5000 रुपਏ ਦਾ ਜੀ ਆ 15000 ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦੇ ਯਾਰ ਤੂੰ 15,000 ਦੇ कितने का होए फाइनल 10 ਇਹ ਫਾਈਨਲ 85000 85,000 रुपये का एंड इधर भी पैसा सही इनके कितने पैसे मांग रहे हो? 6000 रुपया और 6000 कितने पैसे? एक मिनट 3 लाख क्यों वजह यार पालिया तो यार मुल ने पैसे मांग के पैसे जेह्ड़े जानवर दे के मांगे बहुत ज़्यादा ने। फाइनल 10 एंड कितने दे देगा? रेट घट नहीं यार ले जी रेट कम नहीं है 15,000 10 ने ले जी माशाल्लाह चेक कर ले जी भाई। उसने मूड नहीं था मैंने इसी वजह से उसकी पूरी वीडियो नहीं बनाई क्योंकि वो कह रहा 3 लाख जानवर अच्छा था उसका नो डाउट के जानवर नहीं था घर का पला हुआ था। बाकी जो सूरत हाल होती है कोई लाइव डील होती है वो दिखाता हूँ मैं आपको। चला चेक करें जी 4 छतरे लिए ने उन्होंने 180 के ये देख लें माशाल्लाह चेक करें जी। ये लोड हो गए लेट हो गए पीछे वीडियो बनाया था वो लड़के तंग कर रहे थे। ये देख ले जी माशाल्लाह चेक करें 180 के लिए हैं। बाकी सही अपने ने की पैसे मांग रहे हो? ये देखो जी माशाल्लाह पुट्ठे हैं 7 का बादी हैं ये 7 का बादी राजनपुरी मिक्स हैं ये बीच में 7 का बादी। सही किसी ने पुट्ठा लेना है किस हिसाब में दोगे? 85,000 रुपया तो यार जैसे कला लेना है वाला 85 नहीं यार पैसे कट कर यार नहीं पैसे बहुत ज़्यादा नहीं यार पैसे कट दो बकरा में वेख लिया पैसे कट करो थोड़े यार। नंबर है ये बोलना हाँ जी 047 040 85 34 जगह किसी ने फ़ोन करके रब्ता करे कमी पेशी हो जाएगी। ये देख लीजिए माशाल्लाह ये 7 का वाली बकरे हैं। बाकी ये देखे जी ये लाइव सौदा होगा इनका पैसे वगैरह उन्होंने अंदर रख लिए हैं 175 के। बाकी पैसे उन्होंने बहुत ज़्यादा उन्होंने किराया बहुत ज़्यादा महंगा हुआ। बाकी ये देखे जी 175 के ये देखे ये जोड़ी 4 बकरे लिए उन्होंने छतरे 185 के। बाकी ये सूरत हाल है ये देख लें यहाँ गाहक तो इतना नहीं है वही हैं ज़्यादा व्यापारी हैं। ये जोड़ी के पैसे पूछते हैं वीडियो कॉल करते हैं। साई की डिमांड कर रहे हो जोड़ी की? जोड़ी 3.5 लाख रुपया फाइनल की हो जाएगी? नहीं एंड दसो
बाकी हो जाएगा जितने तुसी दे देना है 3 लाख 30 उससे कमी पेशी नहीं होनी नंबर बोलना यार 027 हाँ जी 83 34 हाँ जी 468 468 ले जी देख ले फुल फ्रेम बकरे को देख ले जी माशाल्लाह चेक कर ले फुल फ्रेम में बकरे चेक कर ले जी बहुत ही खूबसूरत है बाकी आगे चलते हैं वीडियो को एंड करते हैं मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी हो आपने मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब फॉलो लाजमी करना है और एक बात आपको और बतानी थी कि कजला छतरा शो आ रहा है जो मेरा हफ्ते की रात सारी है इतवार की सुबह बाकी आपको शो पूरा कराएंगे 2026 के जो कजले ले ले शो पूरा होगा फुल आपको एंटरटेन करेंगे उससे वीडियो इन्फॉर्मेशन देखें जी कौन जीता कौन नहीं जीता बाकी मेरी वीडियो अच्छी लगे आपने भाई को सपोर्ट लाजमी करना है मिलते हैं आपको अगली वीडियो में ओके अल्लाह हाफिज़